बेनाड्रिल सिरप एक लोकप्रिय ओवर द काउंटर दवा है जिसका उपयोग मुख्य रूप से खांसी, सर्दी और एलर्जी के लक्षणों से राहत के लिए किया जाता है। इसका मुख्य सक्रिय घटक डाइफेनहाइड्रामाइन है, जो एक एंटीहिस्टामिन है। यह शरीर में हिस्टामिन नामक रसायन के प्रभाव को रोकता है, जिससे एलर्जी के लक्षण जैसे खुजली, नाक बहना, छींक आना और आंखों से पानी आना कम होते हैं। इसके अलावा यह खांसी को शांत करने और गले की खुजली को कम करने में भी मदद करता है। बेनाड्रिल सिरप खासतौर पर सूखी खांसी के लिए उपयोगी होता है, लेकिन यह दवा उनींदापन पैदा कर सकती है। यह सिरप बच्चों, गर्भवती महिलाओं या बुजुर्गों के लिए केवल डॉक्टर की सलाह पर ही लिया जाना चाहिए।